आणि आपण पाहत आहात चोवीस तास महानगर बावीस एप्रिल हा दिवस संपूर्ण जगात जागतिक वसुंधरा दिवस म्हणून साजरा केला जातो साथी साथी जास्त जास्त या निमित्ताने पर्यावरण संवर्धनासाठी विविध उपक्रमांचे आयोजन संपूर्ण देशभरात आणि जगभरात होत असते निसर्गाच्या संवर्धनासाठी विविध माध्यमातून सर्वसामान्य लोकांमध्ये जास्तीत जास्त जनजागृती व्हावी यासाठी विविध संस्था कार्यरत असतात असाच एक आगळा वेगळा उपक्रम मुंबईतील दहिसर या ठिकाणी झालेल्या एका कार्यक्रमात घेण्यात आला यामध्ये दुचाकी चालवणाऱ्या लोकांचे प्रमाण देशात सर्वात जास्त असल्याने दुचाकीमधून होणारे कार्बनचे उत्सर्जन मोठ्या प्रमाणात निसर्गाला हानी पोहोचवते मात्र ही हानी कमी करण्यासाठी वेळोवेळी दुचाकीची योग्य ती देखभाल घेतल्यास या प्रदूषणात मोठ्या प्रमाणावर घट होऊ शकते विशिष्ट अभ्यास करु ही संकल्पना नीति आयोग ने मान्य के लिए है, है वह आज बावीस एप्रिल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है जिसको हम बोलते हैं अर्थ डे हमारी पृथ्वी का दिन है आज पृथ्वी को बचाना हम सबकी एक जिम्मेदारी है सबके कंडों पे इसका बोझ है क्योंकि हम सब इस पृथ्वी को एवरी डे दे डैमेज कर रहे हैं सब अपने अपने हिसाब से पृथ्वी को बचाने के लिए एक्शन्स ले रहे हैं कोई एक्शन लेता है पानी बचाता है कोई इलेक्ट्रिसिटी बचाता है कोई आ, कुछ ऐसे प्लास्टिक का यूज़ कम कर रहा है कोई आ, खाड़ी का या दूसरी इस तरह का सामान का इस्तेमाल कर रहा है जो पृथ्वी को बचाए लेकिन एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ जो आपको हम बताना चाहेंगे वो ये है इस पृथ्वी को बचाने में वो है आप आप सब आप सभी जितने भी दर्शक यहाँ पे रहेंगे वो सबके पास किसी न किसी तरह की कोई ना कोई तरह की वाहन रहेगी व्हीकल रहेगा चाहे वो दो पहिए वाहन हो टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो कार हो किस कोई भी तरह की वहीकल आपके पास रहेगी उस व्हीकल में जो सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है उस गाड़ी का सर्विसिंग गाड़ी का राइट सर्विसिंग राइट टाइम पर होना बहुत जरूरी है इस वर्ल्ड अर्थ डे पर आज के दिन हम ये चाह रहे हैं कि हम ये मैसेज पास ऑन करें कि गाड़ी का राइट सर्विस करने से सही काम करवाने से सही सर्विसिंग से सही रिपेयर सही टाइम पे करवाने से बहुत सारे फ़ायदे हैं इससे पहले आप सब ने गाड़ी को सर्विस करवाया रहेगा उस वक्त एक फीलिंग ये रहेगी कि हम ये सर्विस इसके लिए करवा रहे हैं कि गाड़ी का एवरेज बढ़े या गाड़ी बस मेरी ठीक ठाक रहे लेकिन अब हम आज इस माध्यम से हम समझाना चाह रहे हैं आपको हम बताना चाह रहे हैं कि जब आप आज आज के बाद जब आप अपनी गाड़ी सर्विसिंग को दें तो ये भी ध्यान में रखिए कि आप ना सिर्फ गाड़ी सर्विस करवा के एवरेज ही बढ़ाते हैं बल्कि साथ ही साथ हेल्थ लोगों की हेल्थ का भी स्वास्थ्य का, का भी ख्याल रखते हैं एनवायरनमेंट का भी ख्याल रखते हैं और हमारे देश का भी ख्याल रखते हैं तो आज इस डे पर हमने एक कैंप रखा है ग्रीन सर्विस कैंप हम यहाँ पर दहीसर में आए हुए सी बी ऑटोमेट में और जो यहाँ के मालिक है मिस्टर हर्षल उन्होंने हमको ये सपोर्ट और सेटअप दिया है हम उनके बहुत बहुत शुक्रगुजार थैंक यू बोलते हैं उनको थैंक यू सो मच और इसी के साथ में हम ये बताना चाहेंगे कि ये एक्चुअली ये कहाँ से शुरुआत हुई इसकी लास्ट ईयर दो में हमने एक आर्टिकल को रिलीज़ किया था और वो आर्टिकल नीति आयोग के एक कंपन पब्लिश हुआ जहाँ पे प्रधानमंत्री जी ने जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी में सभी देशवासियों से पूरी दुनिया भर से आह्वान किया था कि सब सबसे ज़्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट करें और अपनी इस पृथ्वी को बचाने के लिए सहयोग दे सपोर्ट दे 2500 से ज़्यादा आइडिया पूरे दुनिया से आए थे जिसमें से 75 बेहतरीन आइडियो को सिलेक्ट किया गया जिसमें से एक आइडिया हमारा था ग्रीन मैकेनिक मूवमेंट मतलब जो मैकेनिक है ये जो मैकेनिक है इनका जो काम है ये काम हरा काम है एनवायरमेंट बचाने वाला काम है तो आज इस माध्यम से हम ये बताए बता रहे हैं कि अर्थ डे पे हम जो आइडिया हमारा सेलेक्ट हुआ था वो आइडिया इम्प्लीमेंट करना है तो तकरीबन पूरे देश भर में खास करके गुजरात में आज के दिन में महाराष्ट्र में मुंबई में हो रहा है ये सट, ये, ये अर्थ डे का सेलिब्रेशन साथ ही साथ गुजरात में बहुत सारी जगहों में हो रहा है गुजरात में सूरत राजकोट अंकलेश्वर लीमड़ी पाटन सुरेंद्रनगर नगर ऐसी ऐसी जगहों में वहाँ की सिटियों में हो रहा है पचास से ज़्यादा गराज इसमें जुड़े हुए हैं हर एक गराज तकरीबन दस से पंद्रह गाड़ियों की सर्विस करते दिन में तो हम ये मान के चल रहे हैं कि हज़ार गाड़ी ये दो दिन में बाईस और तेईस अप्रैल ये दो दिन होने वाला है ये कैंपेन इस कैंपेन में तकरीबन हज़ार गाड़ी के जितना कार्बन डाइऑक्साइड बचेगा तो इसमें जो बचत होती है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि एक गाड़ी सही सर्विस होने पे 36 लीटर पेट्रोल बचाती है सही सर्विस होने पे ये स्टडी है 36 लीटर पेट्रोल साथ ही साथ चार हज़ार रुपया बचता है क्योंकि 36 लीटर पेट्रोल चार हज़ार रुपये की बचत देता है तो सर्विस का जो कॉस्ट है जितने की सर्विस होती है साल भर में उतना पेट्रोल बच के वो कॉस्ट को कंपनसेट करता है बट इसके साथ जो फ़ायदा होता है सर्विस का वो ये है कि गाड़ी की उम्र बढ़ती है उसकी ल, लाइफ बढ़ जाती है साथ ही साथ उसकी सेफ्टी बढ़ जाती है और उसका रीसेल वैल्यू बढ़ता है वसुंधरा दिवसाचा हार्दिक शुभेच्छा आज या निमित्ताने आम्ही आमच्या दहिसरच्या वर्कशॉपमध्ये ग्रीन सर्व्हिस कॅम्प आयोजित केला आहे ह्या सर्व्हिस कॅम्पचे आयोजनामागचं कारण की आ काही दिवसांपूर्वी आम्ही रिसर्च रिपोर्ट तयार केला होता हा रिसर्च रिपोर्ट आम्ही नीती आयोगच्या कॅम्पमध्ये कैंप कॅम्पेनमध्ये सादर के करण्यात आला होता या नीती आयोगच्या कॅम्पेनमध्ये जवळपास विश्वभरातून पंचवीसशेहून अधिक आयडियाज आल्या होत्या ह्या आयडियाजमधून फक्त उत्त सर्वोत्तम पंच्याहत्तर आयडियाज सिलेक्ट केल्या गेल्या होत्या आणि ह्यामध्ये आमची आयडिया सिलेक्ट करण्यात आली होती ह्या आयडियाचं नाव होतं फिक्स इट राईट फिक्स इट राईट ग्रीन मेकॅनिक मूवमेंट ह्या आयडियाच्या अनुसार जर का तुमची टू व्हीलर प्रॉपर सर्व्हिसिंग केली आहे किंवा व्यवस्थित सर्व्हिसिंग जर का तुम्ही करत असाल तर तुम्ही वर्षाला जवळपास छत्तीस लिटर पेट्रोल वाचवू शकता छत्तीस लिटर पेट्रोल म्हणजेच वर्षाचे आपले होतात चार हजार रुपये आणि त्याचप्रमाणे तुम्ही चार झाडांचं काम देखील करतात ह्या चार झाडांचं काम म्हणजे जेवढी आपल्या गाडीमधून जो कार्बन डायऑक्साईड बाहेर पडतो त्या कार्बन डायऑक्साईड ज चार झाडं कन्झ्युम करतात तर ह्या चार झाडांचं काम देखील तुम्ही करता म्हणजेच काय की तुम्ही चार झाडं लावल्या लावण्याजोगी आहेत आणि ह्या प्रमा ह्या उद्देशानेच आम्ही ही मुवमेंट चालू केलेली आहे ह्यामध्ये तुम्ही तुमचं वसुंधरेबद्दलचं प्रेम आणि एक जागृत ना नागरिक असण्याचं काम तुम्ही पार पडता तर ह्या माध्यमातून मी सर्वांना आवाहन करू इच्छिते की तुम्ही तुमची गाडी व्यवस्थित सर्विस करा आणि तुमचं कर्तव्य पार पडा